अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब फ्रेंड ठीक ठाक होंगे। देखिए जी माशाल्लाह मौसम चेक करें, बहुत ज़बरदस्त बना हुआ है। बस ये अभी भी उठा हूँ, सुबह में 5:30 का टाइम है। तो अभी आपको दिखाता हूँ जी, फिंचिस की कॉलोनी तैयार की है मैंने। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त कॉलोनी है। मैं कहा चलो भाइयों के साथ मौसम भी शेयर कर लें। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बना हुआ है।